अविरत धूप के नीचे रामू अपने छोटे से खेत में अथक परिश्रम करता है। पसीने से उसके कपड़े चिपक जाते हैं। उसका चेहरा साधारण संतोष से अंकित है। ऊपर प्राचीन बरगद के पेड़ की फैली हुई शाखाओं के बीच मोंटू अपनी आंखों में शरारत की चमक के साथ रामू को देखता है। ग्रामीण जीवन का शांत दृश्य प्रकट होता है। किसान और दर्शक, प्रत्येक दिन के उभरते नाटक में एक मूक खिलाड़ी। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू अपना टिफिन खोलता है। ताजी रोटी की खुशबू हवा में भर जाती है। एक अचानक हलचल हुई क्योंकि मोंटू ने रोटी झपट ली। उसकी आंखों में शरारती चमक थी। रामू हंसता है, बची हुई रोटी तोड़ता है। मोंटू खुशी से रोटी खाता है। छाया में विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू ने मोंटू को जीवंत कहानियों से मोहित कर लिया। उनकी हंसी शांत शाम की हवा में धीरे धीरे गूंज रही थी। मोंटू ध्यान से सुनता है। उसकी आंखें विस्मय से खुली हुई हैं, जो साझा शरारत और आपसी सम्मान में बने उनके बंधन का प्रमाण है। गांव शांति की आभा बिखेरता है, एक शाश्वत सद्भाव जो प्राचीन पेड़ के नीचे लड़कों की अटूट दोस्ती में झलकता है। अविरत धूप के नीचे रामू अपने छोटे से खेत में अथक परिश्रम करता है। पसीने से उसके कपड़े चिपक जाते हैं। उसका चेहरा साधारण संतोष से अंकित है। ऊपर प्राचीन बरगद के पेड़ की फैली हुई शाखाओं के बीच मोंटू अपनी आंखों में शरारत की चमक के साथ रामू को देखता है। ग्रामीण जीवन का शांत दृश्य प्रकट होता है। किसान और दर्शक, प्रत्येक दिन के उभरते नाटक में एक मूक खिलाड़ी। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू अपना टिफिन खोलता है। ताजी रोटी की खुशबू हवा में भर जाती है। एक अचानक हलचल हुई क्योंकि मोंटू ने रोटी झपट ली। उसकी आंखों में शरारती चमक थी। रामू हंसता है, बची हुई रोटी तोड़ता है। मोंटू खुशी से रोटी खाता है। छाया में विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू ने मोंटू को जीवंत कहानियों से मोहित कर लिया। उनकी हंसी शांत शाम की हवा में धीरे धीरे गूंज रही थी। मोंटू ध्यान से सुनता है। उसकी आंखें विस्मय से खुली हुई हैं, जो साझा शरारत और आपसी सम्मान में बने उनके बंधन का प्रमाण है। गांव शांति की आभा बिखेरता है, एक शाश्वत सद्भाव जो प्राचीन पेड़ के नीचे लड़कों की अटूट दोस्ती में झलकता है। वाह। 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 अविरत धूप के नीचे रामू अपने छोटे से खेत में अथक परिश्रम करता है। पसीने से उसके कपड़े चिपक जाते हैं। उसका चेहरा साधारण संतोष से अंकित है। ऊपर प्राचीन बरगद के पेड़ की फैली हुई शाखाओं के बीच मोंटू अपनी आंखों में शरारत की चमक के साथ रामू को देखता है। ग्रामीण जीवन का शांत दृश्य प्रकट होता है। किसान और दर्शक, प्रत्येक दिन के उभरते नाटक में एक मूक खिलाड़ी। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू अपना टिफिन खोलता है। ताजी रोटी की खुशबू हवा में भर जाती है। एक अचानक हलचल हुई क्योंकि मोंटू ने रोटी झपट ली। उसकी आंखों में शरारती चमक थी। रामू हंसता है, बची हुई रोटी तोड़ता है। मोंटू खुशी से रोटी खाता है। छाया में विशाल बरगद के पेड़ के नीचे
रामू ने मोंटू को जीवंत कहानियों से मोहित कर लिया। उनकी हंसी शांत शाम की हवा में धीरे धीरे गूंज रही थी। मोंटू ध्यान से सुनता है। उसकी आंखें विस्मय से खुली हुई हैं, जो साझा शरारत और आपसी सम्मान में बने उनके बंधन का प्रमाण है। गांव शांति की आभा बिखेरता है, एक शाश्वत सद्भाव जो प्राचीन पेड़ के नीचे लड़कों की अटूट दोस्ती में झलकता है। अविरत धूप के नीचे रामू अपने छोटे से खेत में अथक परिश्रम करता है। पसीने से उसके कपड़े चिपक जाते हैं। उसका चेहरा साधारण संतोष से अंकित है। ऊपर प्राचीन बरगद के पेड़ की फैली हुई शाखाओं के बीच मोंटू अपनी आंखों में शरारत की चमक के साथ रामू को देखता है। ग्रामीण जीवन का शांत दृश्य प्रकट होता है। किसान और दर्शक, प्रत्येक दिन के उभरते नाटक में एक मूक खिलाड़ी। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू अपना टिफिन खोलता है। ताजी रोटी की खुशबू हवा में भर जाती है। एक अचानक हलचल हुई क्योंकि मोंटू ने रोटी झपट ली। उसकी आंखों में शरारती चमक थी। रामू हंसता है, बची हुई रोटी तोड़ता है। मोंटू खुशी से रोटी खाता है। छाया में विशाल बरगद के पेड़ के नीचे रामू ने मोंटू को जीवंत कहानियों से मोहित कर लिया। उनकी हंसी शांत शाम की हवा में धीरे धीरे गूंज रही थी। मोंटू ध्यान से सुनता है। उसकी आंखें विस्मय से खुली हुई हैं, जो साझा शरारत और आपसी सम्मान में बने उनके बंधन का प्रमाण है। गांव शांति की आभा बिखेरता है, एक शाश्वत सद्भाव जो प्राचीन पेड़ के नीचे लड़कों की अटूट दोस्ती में झलकता है।